बाबूजी ने बोला हर तरफ पता तुम लोग को अखबार खोले रखो। एक्शन बच्चों, आज की खबर बजा है। पढ़ दे। हर तरफ अशांति ही अशांति है। बिजली और पेट्रोल के दाम में फिर से बढ़ोतरी, भ्रष्टाचार और विरोधी बिल को लेकर नेता सांसद में फिर से भिड़े। कल रात सरहद पर फिर से गोलियां चली। अरे बाप और एक शादी में दुल्हन के बजाय दूल्हे की उठ गई डोली। रे, हाय राम। ये थी हमारे देश की मौजूदा स्थिति। वैसे नाश्ते की क्या स्थिति है कोयल? बाबूजी आ रहा है। आपको तो पता ही, मयूरी का नाश्ता जितनी देरी से आता है ना, उतना ही टेस्टी होता है। और फिर आज तो वो अकेली भी नहीं है, मेमना उसकी हेल्प कर रही है। पता था। ये लीजिए, नाश्ता और मयूरी दोनों आ गए। वैसे आज नाश्ते में ना साउथ इंडियन ब्रेकफास्ट बना है। मयूरी की मेमना ने बनाया है। अब साउथ इंडियन अबे चटनी है, सांभर है। सांभर खराब हो गया। कितना गाढ़ा। क्या देना? अरे चटनी है भाई, इसमें शेजवान की वाली है। क्लास में कि इसको खाने लगूं, फिर रुकना कब है सर? मैं बोला अब नहीं खा पाऊंगा। वो बोलना मत, खाते तुम्हारे रोलिंग पहले मशीन पे जाने देना, बाद में हाँ, ठीक है। रोलिंग। अरे वो ट्रे तो हटा दो। वो क्या यार? सुमित जी थोड़ा पीछे। अरे एक्शन में रखना भाई। प्लेट सीधी कर लो, बात करो। अरे रुक जाओ। रोलिंग ऐसे पकड़ लो, जब कहें तो राशन मिल एंड एक्शन। ये लीजिए, नाश्ता आ गया। आज ब्रेकफास्ट में ना मयूरी और मयूरी की मेमना ने साउथ इंडियन नाश्ता बनाया है। अरे वाह। अब साउथ इंडियन खाना बनाए तो एक साउथ इंडियन डांस तो बनता है। अभी अब वैसे एक और स्पेशल आइटम है, मयूरी अभी लेकर आती है। खड़ी क्यों? अरे मेमना तुम खड़ी क्यों? बैठो ना, बैठ जा। बैठो। टेंशन टाइट, मसाला डोसा इज ए हेल्दी डाइट। बहुत अच्छी बात है, फिर तो इंसान खाली भी आ सकते हैं। टेंशन टाइट एक्चुअली, यू आर राइट। और जब नाश्ता इतना टेस्टी बनता है तो